यूट्यूब चैनल। गाइस तो बेसिकली हिसाब किताब कुछ ऐसा है कि मैंने कहा था ना आपको कि टीडीएम मैच से शुरू करेंगे। सो टीडीएम का मैच है, कोशिश करते हैं थोड़ा किल निकालने की। मैं बेसिकली लाइट पास नहीं लूँगा क्योंकि नॉर्मल बंदों की तरह खेलेंगे ना। अब स्टार्ट हुआ मैच, ठीक है। तो मुझे लगता है कि मैं कुछ ज़्यादा किल नहीं कर पाऊँगा। ठीक है भाई मेरे क्या एक सेकंड, सॉरी गाइस, थोड़ा सेटिंग कर। ओ भाई कैसे मारा। एक सेकंड हो गया, एक सेकंड ना। ओके सॉरी, चलो स्टार्ट करते हैं। तुम लोग चारों नेट में। ओ भाई मुँह पे फटा नेट। ओ भाई मैं गया बोला था यार, मेरा उतना एम अच्छा नहीं है, तो कोशिश करते हैं थोड़ा। एक डाउन ब्रो। हेड ब्रो, हैकर बोलते ब्रो, हैकर। कोशिश करते हैं थोड़ा ज़्यादा किल लेने की। ओ भाई मेरे कैसे बचा। इसका रिलोड थोड़ा ज़्यादा है भाई। पबजी मोबाइल में इतना कम का रिलोड नहीं लेता। 5 किल हैं हमारे, इसको तो मैं लूँगा बेसिकली। अब देखते हैं कम बहुत हार्ड। गाइस मैंने देखा है कि आप पिछले वीडियो में सपोर्ट नहीं दे रहे, तो सपोर्ट देना भाई। चैनल पे नए हो तो भाई क्या भाई, मतलब इस बंदे को देखो कैसे दोनों मेरे एक बंदे पुश करते हैं भाई। अन्याय है ये, अत्याचार भाई। पड़ी मेरे को पड़ी। अच्छा बेटा यहाँ पे आकर रिलोड करे। देखो गाइस मेरे को रेड डॉट हटाने दो। रेड डॉट में उतना मजा नहीं आता। अच्छा बेटा बहुत हार्ड ब्रो, बहुत हार्ड। देखते हैं, कोशिश करेंगे। ओ भाई देखते हो कैसे बदमाश बन जाए अभी भाई। हेड था वो, देखा बड़ा बाप से बेचारे ने। भाई मैंने यहाँ पे ना स्कोप इन कर दिया यार। कोई दिक्कत नहीं भाई, कोई दिक्कत नहीं। अपन फिर से देखते हैं, कोशिश करेंगे भाई। आप थोड़ा सपोर्ट करना यार। इस यूट्यूब पे नया हूँ, यूट्यूब पर सेकंड वीडियो है। थोड़ा सा सपोर्ट दिखाना प्लीज़, ठीक है। बराबर कर दे रहे हैं अभी, हाँ बराबर कर दे रहे हैं। रुको सॉल्व उनका 19 हो गया। नहीं रैंडम बंदों के साथ खेल रहा हूँ गाइस, रैंडम गाइस। देखते हैं थोड़ा सपोर्ट करने का। सॉरी गाइस, कुछ टेक्निकल इशू हो गया। भाई क्या भाई, देख रहे हो कितना शॉट हो रहा है। रुक साली तेरी तो भाई साहब कैसे है। सॉरी गाइस, मैं टेक्निकल इशू हो गया था नेट का, इसलिए थोड़ा यहाँ पे एक चढ़ है। रुको बहुत बदमाश हैकर बोलते ब्रो, हैकर। कोई ये रैंडम बंदों के साथ कर रहा हूँ इसमें थोड़ा टावर कैसे। बाई गाइस मेरे को उतना खेलना नहीं आता बेसिकली, तो थैंक यू। अरे तो सॉरी गाइस, देख रहे 35 बराबर चल रहे हैं, बराबर चल रहे हैं। भाई क्या मतलब बैकग्राउंड को इग्नोर नहीं। भाई
यार भाई ये M4 वाले भाई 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 पीछे जा रहा है। हम लोग पबजी मोबाइल का वीडियो डालें या लाइट का देख भाई क्या 3 किल से हार गए यार गाइस। सॉरी गाइस, मैं आपको कुछ नहीं बोलूँगा, गलती देखो गाइस 17 किल गाइस, गलती तो मेरी है। फिलहाल मैं बता रहा हूँ आपको, मैं कोई भी ऐसा गलत काम नहीं करूँगा, जैसे कोई अपना रैंक नहीं छुपाऊँगा। आपको मैं अपनी सेंसिटिविटी दिखा दूँगा एक बार। फिलहाल आप सपोर्ट दिखाइए एंड थैंक यू। मैं नेक्स्ट वाली वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए 20 स्वागत है आपका से हमारे सेकंड वीडियो पे। तो बेसिकली हम लोग TDM को कुछ स्टार्ट करेंगे अपन। भाई इसका यार मेरे भाई यार पिन बहुत इम्पोर्टेंट है इस गेम में। सालों पिन कभी नहीं आता। सॉरी 900 MS हो रहा है मेरा।